हाय गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। क्या कर रहा है भाई? यही तो अपना प्रैंक Prank है। है। चलो देखते हैं भाई। साले I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel सॉरी, रुमालच काढलं होतं ना. प्रँक
हाँ पांडे, तेरा पाइल्स कैसा है? अभी ठीक है भाई। अगर आपको इस तरह के वीडियो देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को शेयर करिए and hit the like button guys. Till the Meanwhile, peace.